हाय हेलो नमस्कार। वेलकम टू आवर वर्ल्ड। हमारा चैनल में आप कुछ जानेंगे, सीखेंगे और सुनेंगे। कुछ नया और एडवेंचर्स चीज़ और हम दृश्य दिखाने वाले हैं आगे। आपको हम बहुत सा क्रिएटिविटी लाइक बच्चों का कुछ एंटरटेनमेंट और वाइल्ड लाइफ क्या है, आपको हमारा चैनल आगे नया नया वीडियो और 4K 8K HD वीडियो लाएगा। तो आपके सहयोग में हम चैनल को आगे ले जा सकते हैं। आप हमारा ऐसे चैनल को देखते रहिए, प्यार देते रहिए और सब्सक्राइब करिए। और बहुत सा चीज़ है जो हमारा वर्ल्ड में कुछ लोग नहीं जानते होंगे, वहाँ हमारा चैनल का कैमरा जाएगा और वहाँ हम फोकस डालेंगे जो नया चीज़, यूनिक चीज़ और कुछ बहुत सा सिस्टम के अंदर जो पृथ्वी का कुछ कुछ साउंड्स रह गया है उसको भी हम डिस्कवर करेंगे। क्या सिस्टम है? सिस्टम है मतलब जंगल। और हमारा कुछ ऐसा भी किस किस के घर में पैरट है जो पूरा बोलते हैं, मम्मी डैडी पापा भाई बहन को सबको नाम से बुलाते हैं। राम दाम शाम आओ, ओ आया, दरवाज़ा खोलो। उसको भी हमारा रिकॉर्डिंग है, आपको आगे भेजेंगे। धन्यवाद दोस्तों। आप देखते रहिए आवर वर्ल्ड चैनल। यूट्यूब में हम नंबर 1 होना चाहते हैं। आगे हमारा चैनल में बहुत सा यूनिक रिकॉर्डिंग हम खुद करेंगे। आप मेरे को भी देखने पाओगे हमारा वो चैनल में। और हमारा जो वाइल्ड लाइफ इस साल से शुरू हुआ है, अक्टूबर से। ओनली साउंड इफेक्ट्स, बहुत सा पशु पक्षी और विभिन्न साउंड को हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, एडिटिंग चल रहा है। आपको हम चैनल के माध्यम से दिखाएंगे। आपका ढेर सारा प्यार देते रहिए। नमस्ते, जय हिंद, जय भारत। वेलकम टू आवर वर्ल्ड। धन्यवाद।